राम राम जी सारा ने। जिसने ट्रैक्टर लेना हो, बेचना हो, खरीदना हो, एक्सचेंज करना हो या फार्म ट्रक का नया ट्रैक्टर लेना हो तो पहुंच जाओ भाई फार्म ट्रक ट्रैक्टर एजेंसी रेवाड़ी में। सोनालिका का DI 745 18 मॉडल ओनली 3,55,000 में ये ट्रैक्टर अपने मिल जाए। जो किसान भाई लोन करवाना चाहें लोन की सुविधा आपको मिल जाएगी। जिसका सिबिल स्कोर बढ़िया है, आधार कार्ड पैन कार्ड लिया हो, ट्रैक्टर ले जाओ भाई, फुल लोन हो जाएगा। और ये है महिंद्रा का 575 DI, आप देख सकते हैं 2019 का मॉडल ट्रैक्टर है महिंद्रा। पावर स्टीयरिंग के साथ में ये ट्रैक्टर आपने मिलने वाला है और ओनली 4 लाख रुपये में ये ट्रैक्टर आपने मिल जाएगा। पावर स्टीयरिंग डबल क्लच 19 मॉडल ट्रैक्टर आपको मिल जाएगा।